हेलो हाय सत श्री अकाल गाइस, लेट्स वेलकम। कितना काम प्रोसेस में हुआ है देखते हैं। चलो हम आ गए हैं फर्स्ट फ्लोर पे। तो ये अपना काम कल मिस्त्री ने इतना किया है, मतलब साइड से देखोगे तो क्लियर समझ में आएगा। ये मैं खिड़की की सज्जा निकाल रहा हूँ, या फिर आप पर्जा बोल सकते हो, जो भी बोलते हो आप। ठीक है, हम यहाँ से इधर आए, ये डाल रहे मिस्त्री। ये इसका देखिए इतना रिंग बना के रखा मिस्त्री ने। बोर्ड सप्लाई सब कुछ रेडी है। इतना बरसात हो रहा है कि पानी भरा हुआ है सब जगह। ये निकाला है मिस्त्री ने अभी। ये बर्जा पास से दिखाऊंगा, समझाएगा क्या? आई थिंक समझ में आ रहा होगा। ये बर्जा है, ये है पैसेज जाने का, ये है टॉयलेट और ये वॉशरूम। सेम इधर भी है, एक स्लैब के साथ में एक यहाँ बर्जा बना रहे हैं हम। यहाँ सब जाओगे तो सीधा यहाँ तक बर्जा है ये। ठीक है, दोनों साइड रहेगा ये, उस साइड भी इस साइड भी। यहाँ हमारा बनेगा किचन, ऊपर ऊपर खाली है। इसके बाद फिर देखो यहाँ कुत्ते लोग सोए हैं रेती पे, आराम से एंजॉय कर रहे हैं। ये कुत्ता सोया है। ये है हमारा बेडरूम। इतना बरसात है कि पूरा घर छत भरा हुआ है। ये पूरा छत भरा है मामा पानी से। वो आगे भरा हुआ है, उधर ही भरा हुआ है। ये सामने घर बना रहा है अशोक, तो उसका देखो छज्जा कैसा है, खिड़की का डिज़ाइन। इतना बरसात हुआ है इधर, ज़्यादा चालू है रेनी बरसात। सब कचरा यहाँ फेंक देते हैं तो पानी भरा है। गुप्ता का भाई ने ये रूम लिया है जिसपे वाइट कलर की बाल्टी दिख रही है।